दोस्तों, क्या होगा अगर गधा और घोड़ा नौकरी के लिए इंटरव्यू देने जाएं? चलिए जानते हैं इस मजेदार कहानी को। गधा और घोड़ा नौकरी के लिए इंटरव्यू देने गए। मैनेजर ने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? गधे ने कहा, मैं गधा हूँ। मैनेजर बोला, तुम्हें क्यों नौकरी दें? गधा बोला, क्योंकि मेरा नाम हर जगह काम में आता है। मैनेजर ने तुरंत उसे नौकरी दे दी। अगर आपको मजा आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।